This viewer asked to calculate the speed of massive tornado, so let's try to find out. ये है नागार्जुन, हाइट 183 सेंटीमीटर और नीसेटो की इनकी हाइट है 44.5 सेंटीमीटर। ये अपने पैर को 25 डिग्री एंगल पर कोनिकल शेप में घुमाते हैं। So using sine formula, we can calculate the radius of cone, which we found as 18.8 सेंटीमीटर। Once we got the radius of the circle, हम आसानी से उसका circumference निकाल सकते हैं, जो कि निकला 118.1 सेंटीमीटर। मैंने इनकी टाइम टू कंप्लीट वन रोटेशन को भी कैलकुलेट किया, जो है 360 मिलीसेकंड्स। So applying the above values in speed formula, I found the leg rotation speed as 12.14 km/h। अब एक बार हमें रोटेशन मिल गई तो हम ऑब्जेक्ट की रोटेशनल स्पीड को एंगुलर वेलोसिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कैलकुलेशंस के बाद आता है 25 रेडियंस पर सेकंड, और जिससे हम टेंजेंशियल वेलोसिटी का भी पता लगा सकते हैं, जो आती है 3.37 मीटर्स पर सेकंड। अब साइंटिफिक डेटा बताता है ऐसे छोटे तूफानों की रोटेशनल स्पीड ड्राई कंडीशंस और हाई टेम्परेचर्स में 1.5 से 5 गुना ज्यादा होती है। सो मल्टीप्लाइंग टेंजेंशियल वेलोसिटी विद 5, we get the value as 16.85 meters per second or 60.66 km/h. So the speed of mass tornado is 60.66 km/h.